Look at the view, guys. गाइस बिल्कुल खड़ी चढ़ाई है, देखिए। और नीचे देख लो, हम वहाँ नीचे से ऊपर चढ़े हैं और यहाँ ऊपर देख लो, हालत खराब रखी है। प्रॉब्लम ये है कि हमने काफ़ी लेट स्टार्ट किया घर से चलने के लिए, पहले कोई प्लान था नहीं। तो सुशील ने फ़ोन किया कि कहीं चलते हैं, तो माइंड में था तत्वानी, तो चलो भाई। तो अभी 2:30 बज चुके हैं दोपहर के, और तत्वानी यहाँ से मेरे ख्याल से 1 घंटे की दूरी पर है। आई शो यू वन थिंग गाइस, यू गाइस सी केयरफुल, देयर इज अ बीहाइव इनसाइड दिस ट्री। लेट्स डू नॉट मेस विद देम। ऑलराइट गाइस, फाइनली वी हैव क्लाइंबड अप ऑन द hill. Oh, guys, look at the view. Wow. It's ultimate, guys. Wow. गाइज वहाँ ऊपर पहाड़ पे भगवान का मंदिर में छोटा सा जगह देख लो यहाँ से। तो गाइज ये सारे नज़ारे हिमाचल में देखने को मिलते हैं। 50 किलोमीटर्स ऑफ ड्राइव और राइड एंड देन 1 आवर ऑफ हाइकिंग, देन यू विल रीच दिस हेवन गाइज। वाह, Sushil, what will you say about this place? Beautiful. Amazing, huh? Amazing. Uncle, क्या बोलोगे? Number one, after watching this video, I will not recommend you guys to do this madness. चलो, फिसलन नहीं है ना? हाँ, फिर ठीक है. That's nice. Wow guys, just look at it. Wow, see, wow, and Ankush is there, he's coming. Come with care, okay? Let's go. It's quite nice, guys. Nice. Look at the view from here, guys. What a lovely sight. Wow. Look at there. Wonderful. See? So do not try this madness at anywhere. This is strictly mentioned, guys. See guys, तो उन्होंने सारा दरिया ऊपर वहाँ पहाड़ पे रोका हुआ है, तो वहाँ से पानी इकट्ठा करके इन बड़े बड़े पाइप्स के थ्रू यहाँ से ला करके, और ये इसके नीचे से यहाँ से अंदर टनल्स के थ्रू ये पहाड़ के नीचे से लेके गए हैं गाइस। इससे पाइप जो वो एंटर हो रहा है टनल के अंदर, तो पहाड़ दिखा दो, पहाड़ कितना बड़ा है। सी, ये ऊपर पहाड़ है सारा, तो टनल जो है इसके सारा नीचे से जा रही है अंडरग्राउंड, और जहाँ से एग्जिट करती है वो पोर्शन दिखाता हूँ आपको मैं। ठंडा ठंडा पानी गाइस, देख लो, फ्रेश वाटर, फ्रेश ड्रिंकिंग वाटर, फ्रेश पानी है, फ्रेश पानी देख लो गाइस। Just look at it. Wow. Amazing, guys. Wow.
awesome place, guys. Wow. Amazing. Amazing. See, guys. So that is TATWAANI. Alright, guys, so this is the way to the main court, guys. Main hot water spring. Wow. And as you can see, you can see the steam. See? All the steam is coming from the water spring, guys. So this is the main source of hot spring water. Main attraction of TATWAANI, guys. The name came in existence, TATWAANI, that came from this water spring. Tata means garam, hot. Pani means water, pani. So yeah, guys. So that's all about TATWAANI. Let's go. Look at the place, guys. What a lovely view. Wow. Amazing, huh? Amazing. Look at the view. Jindu yara lagaya udhar upar upar na. मेरी स्मॉल स्मॉल हट्स बना के रखे हुए हैं यहाँ पे. अगर किसी को स्टे करना रात को तो कर सकते हैं. वैसे खाने पीने के लिए कुछ मिलता नहीं है, तो अपना खाने पीने का सामान साथ लेके आओ. Look at the view, guys. Clouds are just about to hit the mountain. See? This is what TATWAANI is. Wow. Clouds are over there too, guys. Hopefully it should not rain, guys. If it will rain, we will be in trouble, guys. Guys, see? Wow. This is the sheer beauty of... Guys, we are hoping that it should not rain. And now it's getting cold. Whenever you have to come here, start early in the morning, so you can spend a good time here, good amount of time, and enjoy the beauty of the nature. Alright, guys, so now we are about to head back. Alright, guys, so जो भी खाने पीने का सामान लेके हम आए थे यहाँ पे, हमने वापस उसका रवि जो है वो बैग में डाल लिया है, ताकि हम नीचे जाके उसको dispose of कर देंगे. यहाँ पे गंदगी फैलाना इज़ नॉट एन गुड आइडिया, गाइस. तो जब भी आप लोग यहाँ पे आओ, खाना खाओ, जो मर्जी करना करो आप, बट जो भी रविश आप क्रिएट करते हो उसको साथ लेके जाओ, गाइस. मेरी यही आपसे उनसे रिक्वेस्ट रहेगी. सो एवरीवन इज़ रेडी टू गो एंड लेट्स गो नाउ. सो आई जस्ट शो यू वन थिंग हियर. सो लुक एट द क्लाउड्स, गाइस. बिफोर द होल माउंटेन वॉज
was very clear and nice. There was sun on the top, and now you can see the clouds are about to hit the mountain. So very soon it will be raining. So let's go, guys. What a guy. So jab kabhi yahan pe aao, ye mess create mat karo yaar. Log yahan pe aaye hain, khaya piya aur sari gandagi yahi fenk ke chale gaye hain, which is not good, guys. Aap nature ko saaf sutra hi rehne do yaar. क्लाइंब अप करने में ऑलमोस्ट एक घंटा चाहिए आपको, बट नीचे जाने के लिए 15 मिनट्स. नॉट बैड. बैटर पार्ट क्या हुआ कि बरसा नहीं है, बादल ये निकल गया वैसे ही पूरा एकदम से ब्लैक. हाँ, इसने डरा दिया था यार. ठंड इतनी जल्दी होगी ना, ठंड होगी, काफी अच्छी ठंड होगी यार. मैं तो सोच रहा था ये आ गया तुम. गाइस, बहुत गंदा बादल आया हुआ था यहाँ पे, और लकली किस्मत सही रही कि बरसा नहीं और जो वैसे ही चला गया. तो अभी हम बस नीचे भाग रहे हैं अपनी बाइक की तरफ, तो अभी लगेंगे 15-20 मिनट हमें वहाँ पहुँचने में. नॉट लाइव बट वीडियो विल कम आउट. ओके, चीयर्स गाइस, थैंक यू. हाँ देखो गाइस, बाबा भूरिया, बाबा भूरिया, भूरिया भूरिया, BHURIA, BABA, बाबा भूरिया, BHURIA. हाँ, क्या बोल रहे हो? यस यस यस, राज्य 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 भाई. दिस गाइस दे केम हियर जस्ट टू क्लीन अप ऑल दिस मेस. पीपल कैंट अंडरस्टैंड द थिंग्स. दे कम हियर, दे ईट ड्रिंक एंड व्हाट एवर दे डू हियर, एंड दे जस्ट स्प्रेड एवरीथिंग ऑल ओवर द प्लेस, व्हिच इज नॉट गुड. सो गाइस, अभी हम वापस घर की तरफ निकल चुके हैं, और एक चीज़ हमारे से छूट गई है मेरे से. वो क्या है कि यहाँ ऊपर उस पहाड़ के ऊपर क्या है, एक देवदार का पेड़ है, बहुत मोटा, बहुत काफ़ी, बहुत मैसिव है गाइस. तो उसका की एक हिस्ट्री है, कहते हैं, देखो रियलिटी क्या है आई डोंट नो, बट लोग कहते हैं कि क्या हुआ कि एक बार एक लकड़ा रहा, उसको काटने लग गया पेड़ को, और जैसे उसने वो कट मारे उसके ऊपर, उनसे ब्लीडिंग होना स्टार्ट हो गई, लिटरली ब्लड निकलना स्टार्ट हो गया गाइस. देखिए, देवदार के पेड़ से कभी भी रेड कलर का सैप नहीं निकलता. सुशील, रियलिटी है कि नहीं? तो सुशील जो है वो बैचलर इन फॉरेस्ट्री है और PhD इन सॉइल साइंस है, सो दैट्स व्हाई इज डॉक्टर. सो अगर मैं सुशील से पूछूं कि अगर देवदार को काटो तो क्या रेड सैप निकलेगा क्या? नहीं, नहीं निकलेगा ना. तो गाइस, रेड सैप नहीं निकलता है. तो लिटरली जो लकड़हरा उस टाइम था, उसने ये चीज़ नोटिस की कि वहाँ से ब्लड निकल रहा है और वो पेड़ चीख रहा है कि मुझे मत काटो. तो लकड़हरे ने वही 3-4 उसको कट मार के छोड़ दिया वहाँ पे. और गाइस, उस पेड़ को मैं देख चुका अपनी आँखों से. आज से 22 साल पहले जब मैं यहाँ आया था तो हम उस पेड़ तक गए थे, तो वो पेड़ ऐसा. तो गाइस, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सोच से बाहर हैं. नेचर को समझना इज नॉट एन ईजी जॉब गाइस. सो इस टाइम तो ये नहीं हो पाया कि हम उस पेड़ तक जा पाए, ये काफ़ी हाइट पे था और बादलों ने हमें डरा दिया था, ऊपर से टाइम भी हो चुका था. तो अभी हम प्लान कर रहे हैं नेक्स्ट टाइम हम ये वीडियो दिखाएंगे, नेक्स्ट टाइम ये पेड़ आपको हम जरूर दिखाएंगे. और गाइस, अगर हमारा टाइम होता तो डेफिनेटली हम उस छत के ऊपर बैठते जाके और वहाँ से पूरा एक अच्छा व्यू देते, और अच्छा व्यू यहाँ से भी आ रहा है. सी गाइस, ओह माय गॉड, व्हाट एन, वाओ, व्हाट अ लवली व्यू गाइस.
पर गैस, तो जो पानी वहाँ टनल के थ्रू अंदर डाला हुआ था तो वो गैस यहाँ निकलता है। और गैस, तो शाम के 7:30 हो चुके हैं, 7:30 इन द इवनिंग एंड वी आर स्टिल 10-15 मिनट्स अवे फ्रॉम आवर बाइक्स। ट्रस्ट मी गाइस, इट इज अनबिलीवेबल फन। सो व्हेन एवर यू गाइस गेट चांस टू कम हियर, कम टू तत्वानी, Do not hesitate even just for 1 second. So whenever you plan to come here, always keep enough water, enough food. Water, if you come to this height, there is one tap is there, one tap is over there, but that's okay. But if you don't want to drink that water, you can bring your own. But trust me, this water is 100% pure to drink and safe. So, okay guys, so we have come to our water bikes and it is getting dark. As you can see, it is quite dark and it is 8:00 in the evening. And but overall, it was a good day. से आना और जाना टोटल था सिर्फ ओनली 52 किलोमीटर्स, नॉट बैड नॉट बैड। ओह माय गॉड, सो दैट्स इनफ फॉर दिस राइड एंड टिल माय नेक्स्ट वीडियो, टेक केयर, हैव फन, एंजॉय लाइफ एंड प्लीज ऑलवेज वेयर द हेलमेट व्हाइल यू गाइस राइड एंड प्लीज keep this beautiful country clean guys. And if you guys did not subscribe my channel till now, please hit that red subscribe button and please watch, like and share my videos. Thank you.